नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत। आप देख रहे हो टेक इन ट्रक्स। आज के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं लिया हूँ मेजिर का, जो कि 300 रुपया दे के परचेज किया हूँ फ्लिपकार्ट से। आप ये देख सकते हैं मेरा मेजिर का माइक। और मैं आज इस वीडियो में जो शूटिंग कर रहा हूँ या आउटडोर कंडीशन पे शूट हो रहा है, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरा वीडियो क्वालिटी और मेरा साउंड क्लैरिटी आपको बहुत ही अच्छा मिले। और मेरा उम्मीद करता हूँ कि मैं आगे के वीडियो भी आपको और ज्यादा से ज्यादा अच्छा दे सकूं, क्योंकि उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा वीडियो पसंद आए। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरा व्यूज बढ़ाइए और मेरा चैनल को लाइक जरूर करिए। तो आज के इस वीडियो में मेरा इन्फॉर्मेटिव न्यूज ये था कि Honor View 10 या फिर Honor V10 जो भी पहले से था, आप उसको जानते होंगे, सुने होंगे। Honor V10 जो था उसका सक्सेसर फाइनली आ चुका है, Honor View 20 या फिर Honor V20, आप जो भी कह सकते हो। Honor V20 फाइनली लॉन्च कर चुका है चाइना पे, जो कि ग्लोबली लॉन्च करने वाला है। Honor ने अनाउंस किया है, जो कि ग्लोबली लॉन्च करेगा जनवरी 20 तारीख को। अगर आप एक्साइटेड है तो आप रुक जाइए और कोई भी फोन मत खरीदिए, क्योंकि यह फोन बहुत ही अच्छे फीचर्स के साथ और बहुत ही अच्छे स्पेसिफिकेशन के साथ जल्द ही 2019 के जनवरी 20 तारीख को आ रहा है। तो अगर आप फोन खरीदना चाहते हैं वही कोई 30 से 40 हजार के बजट के अंदर, तो आप जरूर रुक जाइए। और जो थर्ड पॉइंट है वो सबसे जबरदस्त इंफॉर्मेटिव न्यूज है आपके लिए। ये इस फोन में सबसे अच्छा फीचर्स है और सबसे 2019 में जो फोन जो आएगा जनवरी 20 तारीख को, ये सबसे अच्छा फीचर्स और सबसे बेस्ट होगा मेरे हिसाब से। ये फोन 48 मेगापिक्सल का रियर कैमरा के साथ आएगा, मतलब इसका पीछे का कैमरा 48 मेगापिक्सल विथ सोनी का IMX 586 जो कि फ्लैगशिप लेवल का सेंसर के साथ आने वाला है। जो इसका रियर कैमरा होगा वो एक बहुत ही अच्छा फोटो खींचने वाला है, क्योंकि इसमें सोनी का IMX का फ्लैगशिप लेवल का सेंसर लग रहा है, जो कि 586 सोनी का IMX का फ्लैगशिप लेवल का सेंसर है। इसीलिए जो 48 MP का एक तो है, इसका सोनी का IMX का 586 फ्लैगशिप लेवल का सेंसर है, तो इसमें रियर कैमरा बहुत ही अच्छा होने वाला है। और बात करते हैं इसकी फ्रंट कैमरा की तरफ, इसका जो सेल्फी कैमरा, तो सेल्फी कैमरा उसका जो एक 5 होल नॉच है। 5 होल नॉच का मतलब आपको बता देता हूँ कि 5 होल नॉच सिर्फ एक 4.5 mm का डायमीटर है। उसके अंदर जो एक छोटा सा 25 मेगापिक्सल का लेंस लगा होगा, मतलब इसका जो सेल्फी कैमरा है वो है 25 मेगापिक्सल का, जो 5 होल नॉच के अंदर। तो उसका 5 होल नॉच के लेफ्ट हैंड साइड की तरफ इसका स्क्रीन रहेगा, पूरा स्क्रीन ही रहेगा। तो एक छोटा सा 4.5 mm का डायमीटर रहेगा, उसके अंदर ही आपका जो कि 25 मेगापिक्सल का कैमरा रहेगा, जो कि बहुत ही अच्छा फोटो खींचने वाला है। 2019 में ये बहुत ही अच्छा स्मार्टफोन होने वाला है। तो बात करते हैं इसकी डिस्प्ले की तरफ। इसका जो डिस्प्ले है 6.2 इंचेस FHD प्लस रिजोल्यूशन वाला डिस्प्ले होगा। ये डिस्प्ले मेरे हिसाब से कुछ 92 पॉइंट से लेके 93 पॉइंट स्क्रीन टू बॉडी रेशियो होगा, मतलब डिस्प्ले तो बहुत ही अच्छे होने वाला है 5 होल डिस्प्ले के साथ। और एक अच्छा फीचर्स है दोस्तों इसमें है योयो का मतलब क्या है दोस्तों, आपको बता देता हूँ। योयो का मतलब जैसे स्मार्टफोन, जैसे सैमसंग गैलेक्सी फ्लैगशिप लेवल का फोन पे जैसे योयो हो, जैसे बिग्सबी होता है, जैसे हमारे नॉर्मल स्मार्टफोन में अभी गूगल असिस्टेंट हो रहा है, वैसे Honor के अपना खुद का एक फीचर्स, जो स्पेशल फीचर्स वो आया है, वो है योयो, जो कि आपको Honor V20 में देखने को मिलेगा। Honor जो योयो फीचर्स है। और एक दोस्तों इसमें एक बहुत ही स्पेशल फीचर्स मुझे अच्छा लगा, वो फीचर्स मुझे बहुत ही अच्छा लगा, शायद आपको भी अच्छा लगे। अगर आपको ये फीचर्स अच्छा लगे तो लाइक जरूर करेगा। वो फीचर्स मैं बता देता हूँ कि इसमें एक टर्बो लिंक का फीचर्स आया है। जो टर्बो लिंक का मतलब आपको बता देता हूँ। टर्बो लिंक का मतलब आप जो कि नॉर्मल फोन यूजेस करते हो, वो नॉर्मल फोन जो आप यूजेस करते हो उसका इंटरनेट का स्पीड जो होता है, LTE का जो इंटरनेट का स्पीड जो होता है वो, या फिर वाईफाई का जो इंटरनेट का वाईफाई का जो स्पीड होता है वो कुछ 6, अगर नॉर्मल स्मार्टफोन में 6 MBPS उसका वाईफाई का स्पीड हुआ, या फिर इंटरनेट का स्पीड अगर 5 से 6 MBPS हो रहा है, तो आपका वो Honor V20 आप अगर यूज कर रहे हैं उसमें एक टर्बो लिंक का स्पीड है। तो अगर आपका और कोई सिमिलर फोन, अगर वहां पर आपका एक ही रूटर पे अगर वाईफाई कनेक्ट है, एक फोन है Honor V20 या फिर और कोई अलग फोन है, अगर आपका वहां पर दूसरा फोन कोई 5 MBPS पे वाईफाई पे रूटर पे आपका चल रहा है, इंटरनेट फास्ट चल रहा है, तो आपका Honor V20 वहां पर 6 MBPS या फिर 7 MBPS देगा, क्योंकि यहाँ पर Honor के एक अच्छा फीचर्स लाया, वो है टर्बो लिंक, मतलब आपका इंटरनेट टर्बो के स्पीड से रनिंग करेगा। ये एक बहुत ही अच्छा। तो दोस्तों बात करते हैं इसकी प्राइस के तरफ। अब आप अगर जान लिए होंगे इसका स्पेसिफिकेशन, इसका बैटरी, इसका डिस्प्ले, आप सब कुछ जान लिए हैं, इसका फीचर्स भी जान लिए। अगर इसका बात करते हैं इसका प्राइस के तरफ, इसका जो प्राइस है वो 3 वेरिएंट पे आएगा। जो पहला वेरिएंट है वो है
6GB 128GB स्टोरेज, इसका 64GB वेरिएंट नहीं है। 6GB 128GB स्टोरेज, और एक जो दूसरा वेरिएंट है वो है 8GB 128GB स्टोरेज, और एक जो तीसरा वेरिएंट है वो है 8GB 256GB स्टोरेज। इसका जो 6GB 128GB स्टोरेज है वो चाइना के युआन पे आता है 2999 युआन। अगर 2999 युआन पे अगर आता है, अगर हम आपको इंडिया पे जो रुपीज है उसमें कन्वर्ट करके दिखाए तो 31 से लेकर 32,000 तक आएगा। अगर 8GB 128GB स्टोरेज के साथ आता है, इसका जो दूसरा वेरिएंट है वो चाइना में कुछ आता है 3499, मतलब 3499 युआन के साथ आएगा चाइना के प्राइस पे। अगर आप इसको इंडियन प्राइस पे कन्वर्ट करें तो 35 से लेकर 36,000 के रुपीस पे इंडिया के प्राइस पे आएगा। अगर इसका लास्ट वेरिएंट है जो स्पेशल एडिशन जो माना जाता है, ये है 8GB रैम 256GB स्टोरेज। ये जो वेरिएंट है ये चाइना के जो प्राइस पे आता है वो है 3,999 रुपया, सॉरी 3,000 मतलब 3,999 युआन, रुपीज नहीं 3,999 युआन, जो कि आप इसको इंडियन प्राइस पे अगर कन्वर्ट करें तो 40 से लेके मतलब 40,000 से लेके 41,000 तक प्राइस पे आएगा। अगर इसी प्राइस रेंज पे इंडिया पे लॉन्च किया, इसी स्पेसिफिकेशन के साथ, इसी स्पेशल फीचर्स के साथ, इसी डिस्प्ले के साथ, इसी बैटरी के साथ, अगर ऐसा फीचर्स के साथ अगर लॉन्च करेगा इंडिया पे तो 2019 में जो जनवरी 20 तारीख को जो ग्लोबली लॉन्च करेगा, और अगर ये इंडिया पे इसी प्राइस रेंज के साथ आया तो फाइनली दोस्तों आई एम एक्साइटेड फॉर दिस फोन, बिकॉज दिस इज द मोस्ट वैल्यूएबल बजट हाई फ्लैगशिप लेवल फोन, बिकॉज इट्स अ वेरी वेरी इंप्रेसिव फोन। क्योंकि ये फोन बहुत ही अच्छा फीचर्स है। कैमरा इसका सोनी का IMX सेंसर लगा हुआ है, वो है 586, जो कि अभी सोनी का जो IMX सेंसर है वो एक फ्लैगशिप लेवल का सेंसर लगा हुआ है, जो कि इसका रियर कैमरा में कोई दिक्कत नहीं होगा, कोई मतलब क्वेश्चन भी कोई क्वेश्चन नहीं है, क्योंकि वो बहुत ही अच्छा कैमरा होगा, वो मैं लिख के देता हूँ। और जो इसका आगे का कैमरा है 25 मेगापिक्सल का, वो शायद एवरेज या फिर गुड आ सके, क्योंकि वो 20 मेगापिक्सल का जो सेंसर है वो 5 होल नॉच के अंदर आएगा, मतलब बहुत ही अच्छा होने वाला है फ्रंट कैमरा। रियर कैमरा तो मैं लिख के देता हूँ, बहुत ही अच्छा आएगा। इसका जो स्पेशल फीचर्स है जैसे ये जो है टर्बो लिंक है, और ऐसा जो उसका जो स्पेशल फीचर्स है वो भी बहुत ही अच्छा होने वाला है। तो फाइनली दोस्तों आई एम एक्साइटेड फॉर दिस फोन बिकॉज इट्स द वेरी वेरी इंप्रेसिव फोन। अगर आप ये फोन के लिए इंटरेस्टेड हो, अगर आप ये फोन खरीदना चाहते हो, ये फोन अगर आप ये फोन के लिए रुके हुए होंगे तो ये फोन आपको जनवरी 20 तारीख को जब ग्लोबली लॉन्च करेगा इंडिया पे, सॉरी जब ग्लोबली लॉन्च करेगा Honor View 20, आप इंडिया में जरूर आप ये फोन को देख सकते हैं। अगर आप ये फोन खरीदना चाहते हैं तो आप जनवरी 20 तक जरूर वेट कीजिए। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हिट करो बेल आइकन को, क्योंकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव न्यूज आपको जल्द ही मिल सके। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और चैनल को जरूर सपोर्ट करना। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, अगले वीडियो तक जय हिंद,